अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बच्चों, ठीक हो? बच्चों ऐसा तो जाओ, अपने लिए खाना लेकर आओ और मेरे लिए भी लेकर आओ। मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ, जाओ जल्दी आना। तुझे शर्म नहीं आती? तुझे शर्म बिल्कुल नहीं आती? तुम छोटे छोटे बच्चों को भेजती हो खाना लेने के लिए, तुम्हें खुद क्या तकलीफ़ है? तुम अभी अभी हट्टी कट्टी जवान हो, तुम छोटे छोटे बच्चों को भेजती हो, कुछ तो शर्म करो। वो भी आ गई, इसे समझाओ कुछ थोड़ा। क्या करती है ये, छोटे छोटे बच्चों को भेज देती है। हाँ, इससे पूछो अभी।